हेलो मिस्टर परमेश भाई, आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है। मिस्टर परमेश जी, आपके चाहने वाले ने आपको दिल से याद किए हैं, कृपया फ़ोन उठाइए वरना फ़ोन कट जाएगा। मिस्टर परमेश भाई, प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके चाहने वाले ने आपको दिल से याद किया है परमेश जी, कृपया करके 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए ना। मिस्टर परमेश भाई, प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपका फ़ोन बज रहा है परमेश जी।